चलिए देखते हैं दोस्तों, कौन से देश का लाइटर कितना पावरफुल है, इस शक्कर को पूरा पिघला पाता है। सबसे पहले बारी आती है चीन के लाइटर की। ये क्या दोस्तों, चीन की लाइटर शक्कर को थोड़ा सा ही पिघला पाया। चलो कोई बात नहीं। अब बारी आती है पाकिस्तान की लाइटर की। ये क्या दोस्तों, पाकिस्तान के लाइटर शक्कर को थोड़ा सा ही पिघला पाया। चलो कोई बात नहीं। चलो अब बारी आती है प्यारे इंडिया की लाइटर का। लेकिन वह देखने से पहले दोस्तों, आप लड़कियों को खूब भर भर के लाइक करते हैं। चलो आज देखते हैं अपने प्यारे इंडिया आर्मी के लिए कौन कौन अपने आर्मी के लिए वीडियो को लाइक और चैनल सब्सक्राइब करता है और कमेंट में आई लव माई इंडिया लिखता है। इंडिया का लाइटर शक्कर को पूरा ही पिघला देता है।